सो है एवरीवन, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। तो आप लोगों ने तो मैकेनिकल पेंसिल का नाम सुना ही होगा, लेकिन आज हम लोग मैकेनिकल इरेजर भी लाए हैं। तो इसका MRP है 25 रुपीज़ और इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। तो ये ग्लू इरेजर इसकी, और इसमें 2 इरेजर आपको देखने को मिल जाते हैं जो छोटे छोटे बॉक्स में बहुत ही बड़े हैं। तो हम इसको 3 चीज़ पे टेस्ट करने वाले हैं, आर्ट लाइन पेंसिल और चारकोल पेंसिल एंड कलर वाली पेंसिल। देखते हैं तीनों पे कैसा रिजल्ट रहता है। ये बहुत ही बढ़िया इरेज कर रहा है आर्ट लाइन पेंसिल और चारकोल पेंसिल पे। तो मैं रिकमेंड करूँगा आप लोग ज़रूर इसे बाई करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।